अस्सलाम वालेकुम। और भाई क्या हाल है। ये देखें हमारा फॉर्म चेक करें। हमारे कबूतर या हमने हाँ वाह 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 क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है। वो देखें आप, क्या बात है। मिट्टी चुग रहे हैं, मट्टी खा रहे हैं, एंजॉय मार रहे हैं। अब आपको हम दिखाते हैं यार। हम आपको हमने केज ये अब साफ़ किया है, बड़ा छोटा पिंजरा दोनों ही। हम आपको अभी दिखाते हैं, एक मिनट। हाँ वाह वाह, वो देखो एंजॉय मार रहे हैं। ये मैं हूँ और ये भी मैं हूँ और ये हमारे कबूतर है। चलो चलिए उस नगरी जिथे कोई बंदा ना बंदे दी जात। ये देखिए अब हम आपका करा के जगा रहे। देखें यार साफ सही हो गया, थोड़ी बहुत बीठे रह गई हैं। ये देखें ये भी साफ हो गया। वाह वाह, ये देखें क्या बात है। ये जो बच्चा है अभी, छोटा बच्चा, इसको इसकी माँ ने अकेले ने पाला था, पता नहीं कैसे पर पाल लिया। रब की मर्जी। ये हमारा यार, क्या नाम है इसका, क्या कहते हैं इसे, नाम नहीं याद आ रहा। सूरजमुखी का फूल। हाँ ये देखें हमारा फॉर्म है यार।